Hello students, good afternoon. My dear students, today we are going to discuss about the second lesson of your textbook Flamingo. That is Lost Spring, the stories of stolen childhood, written by a great Indian English writer, Anish Jung. My dear students, as you know, Anish Jung is a great English writer. And her parents both were writers. In this story, she describes about two stories. In this lesson, she describes about two stories. Okay? This is a short piece of writing of her book, Lost Spring, The Stories of Stolen Childhood. There are two stories in this lesson. First one is about the life of poor rag pickers who migrated from Bangladesh and settled in Simapuri, outskirts of Delhi. And the second story is about a miserable condition of bangle makers of Firozabad. Both stories are very beautiful, and this is the real image of the society, this is the real image of our country, this is about our country, its poverty, its tradition in some part of our country, and about those who are in power and position, like sahukars, policemen, politicians. And this is a very beautiful story written by a great Indian English writer, Anish Jung. Lost Spring. Lost, kho dena. Spring matlab bachpan, childhood. Spring season, new birds, new flowers, new leaves, growth, beginning of life. Kis tarah se bachpan ko hum kho rahe hain, kaise bachpan kho jata hai. At the age of school going, boys or girls, they are working in factories as a rag pickers. Why? Who is the responsible? Who is the responsible for that? Child labor. Below the age of 14 years. Means teenagers, small boys, girls. They are working as laborers, as a workers. In mills, factories, in dhabas, everywhere. Who is the responsible? Means, this is the real image of our country. Is chapter mein Anish Jung ne describe kiya hai. Kaise hamare country mein, hamare country ke kuch parts mein, kaise kaise tradition hai, kaise kaise log apni poverty ko chhipate hain, usse tradition ka naam dete hain. क्यों है ऐसा? उन्होंने डिस्क्राइब बहुत अच्छे से उन्होंने डिस्क्राइब किया है. किस तरह से उन्होंने बताया है कि जो करप्शन है, करप्शन इन इंडिया, हमारे देश में कैसे करप्शन है. और करप्शन बाय दोज, किसके द्वारा? बाय दोज हु आर इन पावर एंड पोजीशन एज अ मिडिलमैन, साहूकार, पुलिसमैन, पॉलिटिशियंस. कैसे इनका एक सर्कल है, कैसे इनके सर्कल में कैसे लोग दबे हुए हैं, कैसे वो लोग करप्शन करते हैं, एक पूरा डिटेल में इस स्टोरी में उन्होंने डिस्क्राइब किया है. द लेसन इज डिवाइडेड इनटू टू स्टोरीज. फर्स्ट वन, द फर्स्ट वन इज समटाइम्स आई फाइंड अ रुपी इन द गार्बेज.
This is the story about the rag pickers who migrated from Bangladesh and settled in Simapuri. And the second story is about I want to drive a car, about a boy who belongs to a bangle maker's family. He has a dream. He wants to be a motor mechanic. He wants to drive a car. Different dreams. But due to lack of resources, जो resource है उसकी कमी के कारण उसके जो dream हैं वो dream ही रह जाते हैं. बच्चों में भी dream होता है, वो कुछ बनना चाहते हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, लेकिन उनकी जो सिचुएशन है, उनकी जो कंडीशन है, उनके पास रिसोर्सेज नहीं है, उनके सपने वहीं पे टूट जाते हैं. इसका जिम्मेदार कौन है? सोसाइटी में बहुत सारे लोग हैं जो उनको मौका नहीं देते हैं पढ़ने के लिए. तो जो पहली स्टोरी है ये एक रैग पिकर की स्टोरी है, और दूसरी स्टोरी है जो बैंगल मेकर्स की कंडीशन को, उनकी सिचुएशन को, उनकी मिजरेबल कंडीशन को शो करती है, दिखाती है. फिरोजाबाद में कैसे बैंगल मेकिंग जो बैंगल मेकर्स हैं, बैंगल मेकर्स की जो उनके बच्चे हैं, जो उनके वो अपना एक समझ लेते हैं कि नहीं ये तो हमें करना ही है. वो पूरी स्टोरी को उन्होंने एक पूरी सीन को, एक इमेज को डिस्क्राइब किया है. दोनों स्टोरीज बहुत ब्यूटीफुली, बहुत अच्छे से ये जो पॉवर्टी को डिस्क्राइब कर रही है, इनकी दोनों स्टोरी, बोथ ऑफ द स्टोरीज डिस्क्राइब्स अबाउट द पॉवर्टी इन इंडिया, चाइल्ड लेबर इन इंडिया, करप्शन इन इंडिया. कैसे यहाँ पे करप्शन है, किन के द्वारा हो रहा है, कैसे ये पूरा डिस्क्राइब किया जो ऑथर है. यहाँ के जो ट्रेडिशन है, यहाँ के जो कल्चर है, यहाँ की जो इमेज है, एक रियल इमेज को उन्होंने डिस्क्राइब किया है. सो let's begin the story, let's know about the story. First one is the title's given, sometimes I find a rupee in the garbage. This is the story of rag picker. And who is the main character of this story? Sahib-e-Alam, a rag picker, a child labor. Ek चाइल्ड लेबर है, एक रैग पिकर है. विद द आर्मी ऑफ बेयर फुटेड बॉयज, दे हैव नो स्लीपर्स, नो शूज, नो चप्पल्स. विदाउट शूज, विदाउट स्लीपर्स, दे आर वॉकिंग हियर एंड देयर टू सर्च ऑफ valuable objects in the garbage dumps. वो garbage dumps में as a rag picker निकलते हैं, सुबह से निकलते हैं, दोपहर को return होते हैं. इनका daily का जो routine है, और जो writer है Anish Jung, वो जब उनसे उनका encounter होता है, जब उनसे मिलती है, तो उसमें से एक boy, एक लड़का है rag picker, जिसका नाम रहता है साहिब-ए-आलम. कुछ दिन की मीटिंग के बाद जब राइटर उनसे पूछती है व्हाट्स योर नेम, तो बताता है माय नेम इज साहिब-ए-आलम. आयरनी, ही हैज नो रूफ ऑन हिज हेड, नो प्रॉपर वियरिंग्स, नो प्रॉपर क्लोथ्स, नो प्रॉपर फूड, बट नेम साहिब-ए-आलम, the lord of universe. In the starting mein, is story ke starting mein writer describe karte hain, aage intro hai uska. Saheb-e-Alam se jab wo milti hai beginning mein, wo sari cheeze batata hai, apni family ke bare mein batata hai, kahan se wo migrate kiye hain, wahan kaise wo log rehte the, kaise greenery, green fields the, kaise wahan pe सिचुएशन ऐसी आई, स्टॉर्म आया, फिर वहाँ से वो माइग्रेट करके इस समय दिल्ली के आउटस्कर्ट एरिया में सीमापुरी में वो लोग रहते हैं.
राइटर उनसे बात करती है काफ़ी देर तक. सब जब वो बात करती हैं तो उसे पूछती हैं, व्हाई यू आर नॉट गोइंग टू स्कूल, स्कूल क्यों नहीं जाते हो? इसका रिप्लाई क्या होता है? मैम, देयर इज नो स्कूल इन आवर लोकेलिटी. तो राइटर कहती है, इफ आई बिल्ड अ स्कूल विल यू कम? अगर मैं एक स्कूल बनवा दूं तुम्हारे लिए, आप लोगों के लिए, तो क्या स्कूल जाओगे? कहता है, यस आई विल कम टू स्कूल, मैं जरूर स्कूल आऊंगा, आप बनवाइए. तो आफ्टर फ्यू डेज अगेन व्हेन ही मेट टू द राइटर, दौड़ती हुए आता है रनिंग वे एंड आस्क द क्वेश्चन, हेलो मैम, इज योर स्कूल रेडी? आपका स्कूल रेडी हो गया? लेकिन प्रॉमिस का कोई मतलब नहीं था. राइटर ने ऐसे ही प्रॉमिस किया था, उन्होंने कहा मैं बनवाऊंगी स्कूल, लेकिन वो उसको सही समझता है और फिर आके पूछता है कि आपने स्कूल बनवाया? कहने का सेंस ये है कि बहुत सारे बच्चों के माइंड में बहुत सारे जो प्रॉमिसेस हैं जो हम उनसे करते हैं जो फुलफिल नहीं करते हैं. बहुत बच्चे हैं पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके पास रिसोर्सेज नहीं हैं. तो कहने का सेंस ये है कि जो स्टोरी है वो डिस्क्राइब करती है उनकी रियल पोजीशन को, रियल कंडीशन को. ठीक है, तो वो गार्बेज डंप्स में क्या करते हैं? वैल्युएबल ऑब्जेक्ट सर्च करते हैं. बहुत सारे बच्चे हैं, राइटर ने डिस्क्राइब किया है कि नियर अबाउट 10,000 पीपल आर लिविंग देयर विदाउट दियर आइडेंटिटी, ओनली अ राशन कार्ड. केवल राशन कार्ड है उनके पास खाने के लिए, अनाज खरीदने के लिए, बाकी कुछ नहीं. बिना कोई आइडेंटिटी के सीमापुरी में नियर अबाउट 10,000 रैग पिकर्स वहाँ रहते हैं. वहाँ पे कोई किसी तरह की कोई सेफ्टी नहीं है, कोई सफाई नहीं है, लेकिन फिर भी वो सर्वाइव करते हैं. जो बच्चे हैं, फॉर चिल्ड्रेन रैग पिकिंग क्या है? दिस इज जस्ट लाइक एन आर्ट. बच्चों के लिए क्या है? रैप्ड इन वंडर्स. उन बच्चों के लिए है एक आर्ट होती है, सर्च करना. उसमें कंपटीशन होता है, देखो मैंने कितना, मेरा पैकेट जल्दी भर गया, उनका जो प्लास्टिक बैग है मैंने इतना इकट्ठा कर लिया, मैंने इतना कर लिया. बच्चों के लिए क्या है? दिस इज जस्ट लाइक एन आर्ट. बट एडल्ट्स के लिए, एल्डर्स के लिए क्या है? दिस इज ओनली मीन्स ऑफ सर्वाइवल. वो केवल उनके लिए सर्वाइव करने का एक तरीका है, सर्वाइव करते हैं, उनकी फैमिली चलती है उससे. तो एक बार उनकी मीटिंग होती है, गार्बेज डंप्स मिलती है कई बार. तो राइटर देखते हैं कि जो रैग पिकर है, मतलब साहिब आलम, केयर फ्री, हैप्पी एंड दे आर एंजॉयिंग देयर चाइल्डहुड एंड विद एन आर्मी ऑफ बेयर फूटेड बॉयज. जब पूछते तुम चप्पल क्यों नहीं पहनते हो, तो उन लोगों के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन के आंसर होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट आंसर देते हैं. कुछ कहते हैं, नहीं अरे हमें, हम लाइक नहीं करते, ट्रेडिशन है, बिना चप्पल के हमको अच्छा लगता है. कुछ कहते हैं इनको चप्पल मिल भी जाए तो इसकी मदर, कुछ कहते हैं मेरी माँ, एक बच्चा कहता है कि मेरी माँ उनको अलमारी में रखती है, सेल्फ में रखती है, मुझे देती नहीं. सेकेंड कहता है अगर वो दे भी दे तो भी ये फेंक देंगे, पहनेंगे नहीं, क्योंकि हम लोगों को पसंद ही नहीं है, हम ऐसे बिना चप्पल के विदाउट शूज हम लोगों को अच्छा लगता है. ये सब क्या है? ये पॉवर्टी को छिपाने का एक तरीका है. राइटर कहते हैं बहुत सारे लोग हैं जिनके पास नहीं है, उनके पास शूज नहीं है, लेकिन वो अपनी गरीबी को छिपाते हैं, अपना ट्रेडिशन बताते हैं. ठीक है, कुछ लोगों के पास हैं, कुछ लोगों के पास अनमैच्ड शूज हैं, यहाँ वहाँ से गार्बेज डंप्स में कहीं मिल जाते हैं, पहन लेते हैं.
इसी सीरीज में राइटर ने एक स्टोरी उद्दीपित की, एक स्टोरी उन्होंने रिमाइंड किया, उसको उन्होंने डिस्क्राइब किया किस तरह से एक प्रीस्ट है, कैसे उसका बेटा स्कूल जाने के लिए, मतलब उसके पास शूज नहीं होता, किस तरह से वो मंदिर में जाके प्रे करता है गॉड से, किसके लिए, फॉर अ पेयर ऑफ शूज। बहुत डिटेल में राइटर ने डिस्क्राइब किया, नेक्स्ट आफ्टर 30 ईयर्स सारी चीज़ें राइटर ने डिस्क्राइब किया है, उस स्टोरी को डिस्क्राइब किया है। फिर इंडियन कल्चर के बारे में, ट्रेडिशन के बारे में राइटर ने डिस्क्राइब किया है कि किस तरह से। फिर एक दिन राइटर देखती है कि जो रैग पिकर है साहिब आलम, एक फेंस्ड ए स्पोर्ट क्लब है उसके नेबर में, he was standing there he and he was watching two boys, they were in white dress, white uniform, and they were playing tennis. unko dekh ke usko maza aa raha hai. writer jab usse poochti hai tumhe bhi pasand hai, do you like to play tennis, kehta yes. lekin ye jo game hai out of his reach, uski pahunch se dur hai. वो भी कपड़े पहना है, कहीं किसी के दिए हुए डिस्कार्टेड क्लोथ शूज पहना हुआ है। राइटर बहुत सारा उससे डिस्कशन करते, बहुत सारा उससे बात करते, वो बताता है खुशी से कि जब सब लोग चले जाते हैं तो जो गेटकीपर है वो मुझे अंदर जाने देता है, मैं अंदर जाता हूँ, मैं भी एंजॉय करता हूँ, बहुत सारी चीज़ें डिस्कशन। फिर लास्ट में राइटर उसको मिल्क बूथ, वे टू द मिल्क बूथ, मिल्क बूथ के रास्ते में उसे देखती है, वो एक स्टील कैनिस्टर लिया हुआ है, मीन्स ही वॉज वर्किंग इन अ टी स्टॉल नाउ, अब वो एक टी स्टॉल में काम करता है, अभी तक तो अपनी मर्जी का मालिक था, द प्लास्टिक बैग वॉज हिज बट स्टील कैनिस्टर वॉज नॉट हिज, इट्स बिलोंग्स टू दैट पर्सन who was the owner of that shop, tea shop का जो owner है उसका, और वो काफ़ी वेट भारी है, उसको लेके जा रहा है। राइटर उससे बात करती है, मतलब अब वो देखती है कि अब वो बिल्कुल खुश नहीं है, he was not happy, he was tired, okay, and he was no happy, no enjoyment, अब लिबर्टी नहीं है उसके पास, अब उसके पास फ्रीडम नहीं है। तो कहने का सेंस ये है कि एट द एज ऑफ स्कूल गोइंग बॉयज, जो बच्चे स्कूल जाने वाले हैं, जो स्कूल जाना चाहिए जिस एज में, उनके हाथ में किताब होनी चाहिए, कॉपी होनी चाहिए, पेन होनी चाहिए, बैग होना चाहिए, आज उन बच्चों के हाथ में स्टील कनिस्टर है, प्लास्टिक बैग है, वो काम करते हैं अपने सर्वाइव करने के लिए, अपनी फैमिली को सर्वाइव करने, उनकी जो फैमिली है उनके पास पैसे नहीं हैं उनको खिलाने के लिए, तो अपना अपने आप को सर्वाइव करने के लिए वो डिफरेंट काइंड्स के वो वर्क करते हैं, ठीक है, तो उनके पास कुछ नहीं है, वो होपलेस हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो जो पहली स्टोरी है दिस इज अबाउट अ रैग पिकर, और जो सेकंड स्टोरी है दिस इज अबाउट अ बॉय नेम्ड मुकेश, उसका नाम क्या रहता है, मुकेश। इसके पहले क्या है, फॉर चिल्ड्रेन, रैग पिकिंग, और यहां मुकेश है वो बैंगल मेकिंग फैक्ट्री फैमिली से बिलोंग करता है, उसके पेरेंट्स बैंगल मेकर्स हैं, उसी में वो भी एंगेज्ड है, बट ही हैज डिफरेंट ड्रीम, उसका ड्रीम दूसरा है। इसका टाइटल क्या है मुकेश का, दूसरी जो स्टोरी है आई वॉन्ट टू ड्राइव अ कार, दिस इज अ स्टोरी ऑफ बैंगल मेकर्स ऑफ फिरोजाबाद। ऑलरेडी आई हैव टोल्ड यू दैट द लेसन इज डिवाइडेड इनटू टू स्टोरीज, फर्स्ट वन इज अबाउट रैग पिकर एंड सेकेंड वन इज अबाउट बैंगल मेकर। द फर्स्ट स्टोरी इज अबाउट द पुअर, the life of poor rag pickers,
who are living in Simapuri, who were living in Simapuri. And the main work, task was rag picking. Okay, and the second story is Mukesh, is about Mukesh, employed in the family business, means making bangles. Firozabad mein, high temperature, glass blowing factories mein kaam karte hain. Unki family kaam karti hai. Glass welding ka kaam karte hain. Glass welding. साथ में इसका जो एम्बिशन है वो डिफरेंट है. व्हेन ही मेट टू द राइटर ही सेड दैट आई वांट टू ड्राइव अ कार. एम्बिशियस टू बिकम अ मोटर मैकेनिक. ही वांट्स टू बिकम अ मोटर मैकेनिक. राइटर से उसकी जब पहचान होती है धीरे धीरे राइटर उसके घर तक पहुंचती है. उसके घर जाती है राइटर टू नो मोर अबाउट हिम. तो घर की कंडीशन क्या है, उसकी जो ग्रैंड मदर है वो कहती है कि नहीं, ये गॉड गिवन टास्क है. हम जिस कास्ट में जन्म लिए हैं, जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं, जिस ग्रुप से बिलोंग करते हैं, हमारा ट्रेडिशन यही है, हमारा वर्क यही है, हमारा टास्क यही है. हमने लाइफ में कुछ नहीं देखा है, जन्म से लेकर डेथ तक हमेशा बैंगल्स, बैंगल मेकिंग हमारा काम है. और हम ही नहीं, हमारे पूरे पूर्वज इसी में एंगेज्ड हैं. नो एनी अदर टास्क. वो डिस्क्राइब करती है, दिस इज अवर डेस्टिनी, दिस इज अवर कर्म. उनको पूरी लाइफ में, पूरी लाइफ में उनको सही से प्रॉपर फूड और प्रॉपर क्लोथ्स नहीं मिले हैं, लेकिन फिर भी वो काम करते हैं. क्यों? क्योंकि चाहे जैसे भी हो उनका उससे रोजी रोटी चलती हो, काम करते हैं, उसी में एंगेज्ड हैं. वो उसी टास्क में, उसी वर्क में मुकेश की जो दादी हैं, मुकेश के ब्रदर है, उसके फादर फादर हैं, क्या सभी इंगेज्ड हैं उसी काम में. उसकी भाभी है. इसमें ये भी दिखाया गया है चाइल्ड लेबर के साथ साथ चाइल्ड मैरिज. उसकी जो भाभी है उसकी एज कम है. हाफ बिल्ट होम, घर भी नहीं है, हाफ बिल्ट. स्टिंकी स्ट्रीट्स, बैड स्मेलिंग्स. उनकी लोकेलिटी चारों तरफ स्पाइरल ऑफ बैंगल्स. उनका यही काम है. और वहां पर राइटर उनसे देख करके उनसे काफी इमोशनल हो जाती है. राइटर इमोशनल हो जाती है. कैसे वो इतने लोगों के लिए, इतने मेंबर्स के लिए खाना पका रही है, और जो वहां का जो ट्रेडिशन है घूंघट वेल्स फोल्ड करना, रैप्ड करना फेस को, हाय कुछ नहीं उनके पास, लेकिन फिर भी जो ट्रेडिशन है, जो परंपरा है, जो कस्टम है वो चल रहा है. दादी है, सविता है, वो भी वेल्डिंग का काम कर रही है बैंगल्स में, लेकिन उसे पता नहीं है. शी डजंट नो. उसे पता ही नहीं है, नहीं जानती कि ये क्या है, चूड़ियाँ किस काम में आती हैं, ये कितना ऑस्पिशियस होती हैं, वेडिंग में काम आती है, शादियों में काम आती है. कैसे उसकी जो ग्रैंड मदर है, बहुत साल पहले उसकी शादी हुई, उसकी जो है वो भी बैंगल्स पहनी थी. आज उसका हस्बैंड नहीं है, ड्यू टू आई साइट वो अंधे हो गए. उसके किस तरह से, मतलब एक पूरी एक कंडीशन
वो देखती हैं वहाँ पे किस तरह से वो लोग जो है फेस करते हैं, डिफरेंट टाइप्स की जो प्रॉब्लम फेस करते हैं, इल ट्रीटेड हैं, इल फेड हैं, कैसे उनके पास कोई कोऑपरेशन बनाने का नहीं है, कोई वहाँ के जो यंगस्टर्स हैं कुछ नहीं कर सकते। ये जो 20,000 नियर अबाउट 20,000 चिल्ड्रेन हैं जो फैक्ट्री में वहाँ फिरोजाबाद की हाई टेम्परेचर ग्लास ब्लोइंग फैक्ट्रीज में जो काम करते हैं, अगर रूल और लॉ को इन्फोर्स किया जाए तो 20,000 नियर अबाउट बच्चों को वहाँ से छुड़ाया जा सकता है। वो काम कर रहे हैं हाई टेम्परेचर में, अपनी आई साइट को लॉस कर रहे हैं, स्कूल जाने के बजाय वो काम कर रहे हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, दे हैव नो एनी अदर ऑप्शंस, दे आर फेल टू ऑर्गेनाइज themselves in a cooperative, in trap of middlemen। वहाँ के जो यंगस्टर्स हैं वो भी सब लेबरर हैं, सब काम करते हैं। जब उनसे राइटर पूछती है कि तुम अपना कोई यूनाइट क्यों नहीं होते हो, कोई यूनिटी क्यों नहीं बनाते हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन क्यों नहीं बनाते, कोई आप कोऑपरेशन क्यों नहीं बनाते हो, क्यों आप एक साथ नहीं मिलते हो, तो कहते नहीं, हम अगर ऐसा करते भी हैं तो पुलिसमैन हमको इम्प्रिजन कर देगी, पॉलिटिशियन है, साहूकार हैं, मिडिलमैन हैं, एक ऐसे चंगुल में फंसे हुए हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं, कर ही नहीं सकते हो। ये रियलिटी है हमारी सोसाइटी की। मुकेश का जो ड्रीम है, मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। जब लास्ट में जब राइटर उससे पूछती है कि क्या तुम पायलट बनना चाहते हो, क्या तुम हवाई जहाज प्लेन भी उड़ाना चाहते हो, वो रियलाइज करता है कि नहीं, ये उसकी पहुंच से दूर है। कहने का सेंस ये है कि जो कार्स है, जो गाड़ियां हैं वो देखता है, एरोप्लेन्स भी दिखाई देते हैं, लेकिन उसको पता है कि ये मेरे पहुंच से दूर है। कहने का सेंस ये है कि जो दोनों स्टोरीज है, इन बोथ ऑफ द स्टोरीज द राइटर थ्रोस अ लाइट अबाउट द चाइल्ड लेबर, ऑन द चाइल्ड लेबर, हाउ द चिल्ड्रेन आर वर्किंग इन फैक्ट्रीज, इन मिल्स, एज अ रैग पिकर्स, कोई नहीं है, ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनको भी सही से एजुकेशन मिले, स्कूल जाएं, तो कहीं ना कहीं हमारे कंट्री में ये हमारी जो रियल इमेज है, हमारे सोसाइटी में बहुत सारे लोग हैं जो इस तरह से कंडीशन में सफ़र कर रहे हैं। तो जो दोनों स्टोरीज हैं, दोनों स्टोरीज में राइटर ने चाइल्ड लेबर और उनकी जो प्रॉब्लम्स है, उनकी सोसाइटी में उनकी जो कंडीशन है, इसको उन्होंने डिस्क्राइब किया। थैंक यू वेरी मच, हैव अ नाइस डे।